Yeah.
ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾਏ, ਇੱਥੇ ਨੂੰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਕਰਨਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਸ਼ਨਾ ਫਲ ਪੱਕ ਕੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਲੱਖਾਂ ਯਤਨ ਕਰੀਏ ਦੁਆਰਾ ਸਟੈਂਡ ਕਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਜਨ ਚਲਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸਾਡੇ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਗੋਬਿੰਦ ਬਿੰਦ ਕੀ ਤੇਜ ਤੇਜ ਬਣੀ ਹੈ, ਗੋਦਾਰ ਧਰਤੀ ਗੋਬਿੰਦ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਸਾਜਣ ਵਾਲੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਿਲਾਪ ਦੇ ਲਈ ਤਿੰਨ ਦੀਵਾਰੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਜਨਮ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਯਾਦ ਕਰ। ਅੱਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਤਿਮ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੇਮ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕੁਟੀਆ ਸਾਹਿਬ ਬੰਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਥਾਨ ਹੈ ਲਾਗੇ, ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਾਣਾ, ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸੇ ਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਆ ਕੇ ਕਥਾ ਸਰਵ ਕਰਨੀ, ਸੱਚੀ ਸੁੱਚੀ ਕਿਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਚਨਚੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਦੀਵ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਿਮ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਆਓ ਕੇਵਲ ਪੰਜ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰ ਦੇਣੀਏ। ਸਾਰੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਆਓ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀਏ। ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਅਤੇ ਸੁੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸੁਣਨਾ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਲਾਹੇਵੰਦ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਸਦੀਵੀ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਕੇ ਗਈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਲਾਹੇਵੰਦ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਇਹ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹੀਏ। See you.
ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਦਿੱਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਲਈ ਸਹਾਏ ਅਰਜਨ ਹਰਿ ਗੋਬਿੰਦ ਨਾਉ ਸਿਮਰਾਉ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ ਜਿਸ ਪਿਠੈ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ ਤੇ ਹੋਏ ਸਹਾਏ ਸਭ ਆਏ ਹੋਏ ਸਹਾਏ ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਨਾਨਕੀ ਦੇ ਜਗ ਦੀ ਜੋਤ ਹਾਜਰਾ ਹਜੂਰ ਜਾਹਰ ਅਜ ਹੋਰ ਸਰਬ ਕਲਾ ਭਾਤਪੂਰ ਚੌਰ ਛੱਤਰ ਤਖਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਪ੍ਰਤੱਖ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਆਏ ਹੋਏ ਸਹਾਏ ਸਭ ਆਏ ਹੋਏ ਸਹਾਏ ਸਲੋਕ ਮਹਲਾ ਦੂਜਾ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਕਰੇ ਆਪ ਆਪੇ ਆਣੈ ਰਾਸ ਸਹਿਗਾ ਧਿਆਨ ਧਰਤੀ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੋ ਜੀ ਕਲਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਵਰਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਬਖਸ਼
ਕਰਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ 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 ਕਰੋ ਜੀ ਜੀ ਜੰਗ ਸਭ ਸਰਬਤ ਮਾਰੀ ਸਰਜਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਪੁੱਤ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਚੰਗਾ ਇੱਕ ਨਾਨਕ ਕੀ ਅਰਦਾਸੇ ਸੇ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਰਿਆਦਰ ਨਾਮ ਜਿਤ ਪਾਵੈ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇਹ ਮਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਵਜਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕਰਮ ਕਰਕੇ
देखा है एक पानी बिच कुसटिया है एक भीगर असल पाहे नाम के राजा में मिठा जाए समा आचा महाराज कहते दुनिया आ शरीर जो मुर्दा हो जाता है ते की कर लिए है एक धज है एक रोग ऐसे ने आपा जेड़े उस शरीर नु खत्म कर वास्ते अग्नि में संस्कार कर दे एक धज है एक तबीया है एक रोग मुसलमान ऐसे ने जेड़े उस शरीर नु मिट्टी पुट के बिच कर दे एक धज है एक तबीया है एक नाम कुत्ते का है संसार के अंदर एक रोग ऐसे ने जेड़े शरीर नु समाप्त होने को का जंगल जरा पहुंचे ने ताकि जंगल जानवर उन्हें खा लें एक नाम कुत्ते का है उन्हें शरीर जंगल जानवर खाते ने ते अगे पातशाह महाराज कहंदे एक पानी बिच उसकी है ते एक पानी बिच पाते ने शरीर एक भीग हसन पाते हसन तो भाव हसना नहीं है हसन तो भाव है एक सुख आखो एक लोग ऐसे ने जेड़े इस शरीर को सुख के खूब रख देंगे ने जीवन दृढ़ आते उन्हें आखा दी जाए एक ऐसे तरीके का शरीर को समाप्त कर दे जो भी आत्मा जो भी इंसान इस संसार से आया आप हर सुनते हैं गुरबाणी दसती है जो जो सुमिर सह परवाद गकाल नानक हर गुण गाए शरण सगल जंजाल बार बार सन गुरबाणी अंतले समय का मौत की याद दिखाती है जिमें कोई स्टेशन आने वाला होंगे भी असं नेड़े पहुंचे भी हैं वो वास्ते तैयार होइए पर क्योंकि साड़ी दुनियावी बिरती है बहुत ही बारी सानू ये लगता है कि सा बहुत समा पिया है सिमर तो जो मर्जी कर लाँगे सेवा तो जो मर्जी कर लाँगे पर गुरु नानक साहब की गुरबाणी कहते हैं हम आदमी हाँ एक दमी मोहलत बोलना जाना तो सानू की पता है कि साढ़े किन्ने सास बाकी है आप सारिया ने पता नहीं कदों हाँ तो सी हो जाए उदे ही कहते हैं कि मौजूदा की बजाय भूतकाल के चला जाता है सो जितों ती बाबा अजीत सिंह की गल है ज्ञानी जी ने बड़ा डिटेल नाल दस्या क्योंकि समा काफ़ी हो चुका है लेकिन फिर भी एक दो मिनट वास्ते अपने वालों बड़ा समाज के तकरीबन खास करके नगर के साझी सेवा वास्ते साझे कामों वास्ते बड़ा बढ़ चढ़ के उन्होंने हिस्सा लिया खास करके जे गरीबा किसी चीज़ की जरूरत पी चाहे वह गड्डी की है चाहे थोड़ी बहुत माया की है चाहे इलाज करवाने की वे भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंदे रहे जितों तक और जिहड़ा जदों गुरद्वारा साहब नाल जुड़ गए गुरबाणी नाल जुड़ गए उस तों बाद उन्होंने नागा नहीं पाया साडे इलाके की बड़े मशहूर संस्था संत कुटिया साढ़े आले पुताले असी मक्के वालों मनते हैं साढ़े पिंड उस जगह तो उत्थे तड़के 3 बजे उठ के और साढ़े वर्गा जो कोई जाता तो कहीं संग्रांद या दिन दिहाड़े से जाने और उन्होंने कदे नागा नहीं पाया अपने साथियों के नाल 3 बजे उठ के जाना पहली गल तो रेगूलर वाला जगह है बड़ा औखा सियाल जाए हाड़ जाए और फिर मैं ये पता लगा घर इशनान तो अलावा उत्थे ठंडी पानी के टूटिया थले उन्होंने इशनान करना फिर मत्था टेकना बिना नागा और असी जे एक गुरद्वारा साहब जाइए चाहे गांव का हो पिंड का हो संतुष्ट हो जाने भाई यार ये फर्क असं उत्थे जाया चाहे उत्थे मत्था टेकया और उन्होंने जी गुरु ग्रंथ साहब की लगातार कथा चलती सी ज्ञानी हरजिंदर सिंह जी करते और वो भी मैं लगता है भी एक अद्धा परिवार ही होर होगा जिन्हें नागा ना पाया हो जिन्होंने सारी कथा सुनी होर उतों आके चाहे घंटा या जिन्ना चेर भी कथा होंगी
महाराज की हजूरी च बैठ के कथा लगातार उन्होंने श्रवण की और मैं ये भी पता लगा भी जो कि ज्ञानी जी लेट होंगे कितने कथा नहीं होनी होंगी सी उन्होंने पता लग जाता से फिर जाते लेकिन नहीं कथा सुन के जाते बड़िया थोड़िया रुपा में मौका मिलता है। हालांकि साढ़े सारे परमात्मा तंदुरुस्ती दिता लत्त वास दिता है पर आपके परिवार को आप तो अलावा दूसरे के लेखे लगने वाले बड़े थोड़े होंगे है और जुरुघर नाल साझे थावान से जोड़ा क्योंकि कला दसवान सौ माया का नहीं गा चाहे वह सुवासा का चाहे हाथी सेवा करता है वह भी दसवान सौ ही गिणिया जाता है किसी रूप के भी जी सेवा हो और इस तो अलावा शायद पिंड पास से उन्हें ना पता हो जिन्ना मैं पता से क्योंकि मैं खुद जथेबंदियों के काम करता है थोड़ा बहुत जाता रहना और जे असी अपनी जथेबंदी वालों चाहे बरनाले गए चाहे पटियाले गए तो ये उत्थे मिलते सी जी 108 वाली गल करी है ये आपकी जीप के उत्थे पहुँच जाते बंदियां नूं लै के और किसान जी ने नाल उस सेवा दे विच पूरी तरह जुड़े हुए थे और सानू लगता है कि जिहड़ा जथेबंदियां नाल जुड़ जाता है वह गुरद्वारा साहब तो बहुत ही दूर भी हो जाता है लेकिन जिथे वो इधर भी जुड़े है तो जथेबंदी के पूरी सेवा करते रहे क्योंकि जदों हजार मौत मेरे अपने सामने मनिया मेरे हथा के और इस तरह सिमरन करने का मौका किसी को मैं नहीं मिलता वेख्या जो बंदा एक बार बेहोश हो गया उदो तो आप दे भी भारी बनी होंगी है परिवार से भी भारी बनी होंगी है और उन्होंने धड़कन बंद होने तो बाद जो एक बनौटी धड़कन दे के चालू की और अखा खोलन सार उन्होंने वाहगुरु वाहगुरु कहना शुरू करता और जदों तक असी गड्डी के पाया बेशक आवाज बड़ी छोटी सी लेकिन वाहगुरु वाहगुरु आखिरी मौके पर बेशक कोई जिन्ना सिमरन करी जाए तो आखिरी मौके तो भारी बनी होंगी है मैं कोई वाहगुरु कहता नहीं सुनया इस तरह जोड़ा उन्होंने मौका मिले सो इतों भी ये लगता है भी जो असं जुड़ते हैं लगातार फिर ही क्या करता है जो पां चार साल या जिन्ने साल भी लगातार जुड़े ता ही उन्होंने जबान पर चढ़िया जे अगों पिछों कहते उदों क्या गया समा कट के जिते असं उन्हों का धन्यवाद करते हैं क्योंकि परिवार इलाके उचुका परिवार है ये आप ही किसी के पुजते नहीं जा बहुत सारे साढ़े सरकार जो जथेबंदियों के आगू आए असं माफ़ी मांगते हैं समा ज़्यादा हो गया और खास करके मेरे छोटे वीर गुरसेव सिंह सन्यासी जो कि समाज सेवा सोसाइटी के प्रधान ने मोगा जिले के जिन्हिया चाहे वह एक्सीडेंट होंगे चाहे लाशा चकड़िया होंगे बेसहारा लाशा का संस्कार करना होंगे वो सेवा फ्री निभाते हैं इन्हों की संस्था वो वास्ते बड़ा वाला उत्तम बड़ी वही सेवा करते महाराज की गुरु के बैठे ईगो के भैनों अज आप दुख की घड़ी के अपने वीर रणजीत सिंह अंतम अरदास शामिल हो बंदे जीवन के लिए जो चीज़ा चाहिए लंबी उम्र के लिए जो चीज़ा चाहिए वो है हवा पानी खुराक ये चंगी हो पर अज असी देखते हैं कि साड़ी हवा भी प्रदूषित हो चुकी है साड़ा पानी भी प्रदूषित हो चुका है जो आप खुराक खाते हैं वो भी जहर खा रहे हैं सो अजिही स्थिति दे विच जिहड़ी बंदे की जिंदगी है वह बहुत छोटी हो गई है पुराने जमाने आप देखते रहे हैं 100-100 साल के बंदे होंदे रहे हैं उम्र भोगते रहे हैं पर हुण 50 साल औसत उम्र है जिहड़ी वो बंदा भोगता है ये प्रदूषक जो कुछ होया है जिहड़ा इत्थे आपां वी लास्ते विच आ गए कि हरा इनकलाब जो आया सी उहदे नाल भावें झाड़ अपने वध गए उहदे जिहड़े साइड इफेक्ट है वह हुण हो रहे हैं अपनियां उमरां घट गईआं आपां नूं बीमारियां चिंबड़ गईआं यह सारा उहदा साइड इफेक्ट है जो वह पैदा होया
ਕਿਸਾਨ ਲਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਰਗਰਮੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਮੋਰਚੇ ਲੱਗਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਇੱਥੇ ਇਸ ਸਮਾਜ ਨੂੰ, ਇਸ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਇਸ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਉਹ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਘਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਲੜਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਘਾਟਾ ਹੋਇਆ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਸ ਕਿਸਾਨ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਵੀ ਘਾਟਾ ਹੋਇਆ, ਇਨਕਲਾਬੀ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਵੀ ਘਾਟਾ ਹੋਇਆ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਕਿਰਤ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨਗਰ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਇਆ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਨਾ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਉਹ ਆਪੋ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਣ। ਮਾਝੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਧਰਮਸ਼ਾਲਾ ਵਾਸਤੇ 2100 ਰੁਪਏ ਔਰ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਵਾਸਤੇ 2100 ਰੁਪਏ, ਹਸਪਤਾਲ ਵਾਲੀ ਟੈਂਕੀ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀ ਹੈ 2100 ਰੁਪਏ ਔਰ ਮਿਡਲ ਸਕੂਲ ਵਾਸਤੇ ਵੱਖਰਾ 2100 ਰੁਪਏ, ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਵਾਸਤੇ 2100 ਰੁਪਏ ਔਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ 11000 ਰੁਪਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ 2100 ਰੁਪਏ ਉਹ ਸੰਸਥਾ ਨੂੰ, ਉਹ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੂੰ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ, ਨਗਰ ਦਾ, ਹਾਜ਼ਰ ਸੰਗਤ ਦਾ, ਦੁਆਗੂਆਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਵਿਛੜੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ੇ ਉੱਥੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ